आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं फैक्ट्री से स्टॉक क्लियरेंस सेल। यह है अमेरिकन क्रेप का सुपर सॉफ्ट प्लाजो, फ्री साइज में स्कर्ट टाइप का ये प्लाजो है। 32 इंच से 40 इंच तक आप इसे पहन सकते हैं। इसमें इलास्टिक है, डोरी है, पॉकेट है, म्यानी है। इस प्लाजो की लंबाई 40 इंचेस है। हिप का जो साइज है वो बहुत ही लूज है, 60 इंचेस। और इस प्लाजो का जो फ्लेयर है वो है अप्रॉक्स 50 इंचेस। इस प्लाजो को आप ओनली 199 रुपीज में सीधे फैक्ट्री से फ्री शिपिंग के साथ ऑर्डर कर सकते हैं। ऑर्डर करने के लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना है और चैनल के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हमारे नंबर पर फोन या फिर व्हाट्सएप करना है। इसमें एक दूसरा प्रोडक्ट भी है, एक सेकंड रुकिए, मैं आपको वो दूसरा प्रोडक्ट दिखाता हूं। इसमें है ये जेड ब्लैक कलर का बहुत ही अच्छे रेयॉन में बना हुआ स्कर्ट टाइप का प्लाजो, फ्री साइज में। इस प्लाजो को आप खरीद सकते हैं फैक्ट्री के स्टॉक क्लियरेंस सेल में ओनली 299 रुपीज में। इस प्लाजो में भी इलास्टिक है, डोरी है, पॉकेट है, म्यानी है। 32 इंच कमर से लेके 40 इंच कमर तक आप इसे पहन सकते हैं। इस प्लाजो का जो हिप साइज है वो भी अप्रॉक्स 60 इंचेस है और इस प्लाजो का जो फ्लेयर है वो भी अप्रॉक्स 50 इंचेस है। प्लाजो की लंबाई 38 इंचेस है। तो स्टॉक क्लियरेंस में इस प्लाजो को खरीदने के लिए फ्री शिपिंग के साथ ओनली 299 रुपीज में आप अगर तुरंत ऑर्डर करना चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हमारे नंबर पर कॉल कीजिए या फिर व्हाट्सएप कीजिए। अगले वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार।